घर में चाकू नहीं है, जल्दी से इसी से ही गोभी काट लेती हूँ। अरे चंपा ये क्या कर रही है तू? अरे सब्जी काट रही हूँ। अरे ये कोई चाकू नहीं है, लाओ छोड़ो इसे, ये मुझे दो। अरे दोस्तों आज मेरी बीवी ने तो हद ही कर दी। वो मिट्टी खोदने के औजार से सब्जी काट रही थी, लेकिन दोस्तों इसमें गलती मेरी है। हमारे घर में बढ़िया सा चाकू भी नहीं है और वो सब्जी किससे काटेगी फिर। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, मार्केट से चाकू खरीदने के लिए हमारे पास पैसे नहीं है, तो क्या हुआ, मैं आज अपने हाथों से घर पे ही लकड़ी का चाकू बनाऊंगा बढ़िया सा। और ये देखो दोस्तों मैंने कितना बढ़िया चाकू बनाया है यार। अब तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब कर दो गाइस प्लीज। अरे ये ले चंपा, तेरे लिए सब्जी काटने वाला चाकू बना के लाया हूँ। अरे वाह ये तो बहुत ही सुंदर लग रहा है यार। अब तो हमें सब लाइक और सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब कर दो।